हेलो गाइस, मैं राजचंद्र और आप देख रहे हो आरसी टेक हिंदी यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपका लैपटॉप है यार और यहाँ पे आपका लैपटॉप काफी स्लो हो चुका है, मतलब कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम आप वहां पे डाल रहे हो तो काफी स्लो वर्क कर रहा है। और फाइनली जैसे कि मैं बात करूं तो आपके पास जो भी यहाँ पे लैपटॉप है उसमें आपका हार्ड डिस्क भी है लगा हुआ है। और हार्ड डिस्क के बाद वहाँ पे हार्ड डिस्क में तो काफी सारे स्पेशल है, वो 1 TB 500 GB जितने भी आपके हार्ड डिस्क हो। और फाइनली आपने रैम भी बढ़वा लिया है, फिर भी आपका जो सिस्टम है, आपका जो लैपटॉप है वो काफी स्लो चल रहा है। तो फाइनली अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो यहाँ का आपका जो लैपटॉप यहाँ पर स्लो चलता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हार्ड डिस्क की वजह से ही ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है। क्योंकि आपका हार्ड डिस्क जो है वो मतलब एक तरह से एक डिस्क होता है, जब तक वो घूमेगा सही से नहीं तब तक आपका यहाँ पे सिस्टम जिस तरह से वो घूमेगा उसी तरह से आपका सिस्टम यहाँ पे चलेगा, आपका लैपटॉप या पीसी। तो यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ पे किस तरह से फास्ट किया जाए, आपने रैम लगाकर भी चेक कर लिया कि आपका सिस्टम फास्ट नहीं हो रहा है। तो फाइनली अगर मैं आज बताऊं तो आज जो मैं तरीका बताने वाला हूँ इसका यूज करके अपने लैपटॉप की स्पीड को आप रॉकेट की स्पीड में किस तरह से तब्दील कर सकते हो, इसके बारे में चर्चा आज करेंगे। और काफी ये टेक्निकल वीडियोस है, काफी इंपॉर्टेंट वीडियोस है। और जैसे आज कंप्यूटर के क्षेत्र में आप हो तो आपको आए दिन ये प्रॉब्लम आती रहती है कि आपके सिस्टम आपके लैपटॉप के लेकर कि जो आप काफी यार स्लो चल रहा है, कोई वर्क करने जा रहे हो सही से नहीं हो पा रहा है, वो आपका सिस्टम अटक रहा है, तो इस तरह की प्रॉब्लम आती ही रहती है। ओके, तो इस वीडियोस को आप देख ले तो एक मतलब हार्डवेयर इंजीनियर का काम आप यहाँ पे खुद कर पाओगे। ओके, तो चलते हैं अपने लैपटॉप में। और लैपटॉप दोस्तों यहाँ बात करें यार, काफी सारे हमारे लैपटॉप होते हैं और लैपटॉप दिन पे दिन वो मतलब पुराने होते जाते हैं और काफी स्लो हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपको पता होगा दिन पे दिन हर सॉफ्टवेयर के अपडेट आते रहते हैं, जिसकी वजह से हमारा लैपटॉप यहाँ पे स्लो हो जाता है। अब यहाँ पे आप सोचो यार अपने लैपटॉप की स्पीड बढ़ाने के लिए हम रैम बढ़ा दें यार, यहाँ पे हार्ड ड्राइव बढ़ा दें, तो काफी आपके दिमाग में आ रहे हैं डॉट्स कि यहाँ अपने लैपटॉप को फाइनली स्पीड करने के लिए। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको अपने लैपटॉप की स्पीड बढ़ानी है तो यहाँ पे सबसे बेस्ट आपके लिए रह सकता है जी हाँ SSD। जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पे SSD, तो SSD काफी तरह के आते हैं और मेरे पास फाइनली यहाँ पे WD का ग्रीन अवेलेबल है। तो आप अपने लैपटॉप में काफी सारे आपके डेटाज हो सकते हैं, आपके पहले से हार्ड ड्राइव ऑलरेडी मौजूद है आपके लैपटॉप में, तो वहाँ पे काफी सारे आपके डेटा हैं। लेकिन आप चाहते हो यहाँ पे कि आपका जो DVD राइटर है वो किसी काम का फिलहाल नहीं है और वहां पे आप इस हार्ड ड्राइव को सेट कर सकते हो। मतलब सिंपल सा ऑल ओवर हम बात करें तो आपका जो भी लैपटॉप में हार्ड ड्राइव है वो भी हार्ड ड्राइव रहे, और सेकंड में आप इस हार्ड ड्राइव को अपने यहाँ DVD राइटर जहां यूज करते हो वहां पे किस तरह से सेट कर सकते हो। और फाइनली इसके बाद एक नया आपको देखने को मिलेगा, अपने काफी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा स्पीड में आपके लैपटॉप के, आपकी फाइनली लैपटॉप की स्पीड काफी तेज हो जाएगी। तो फाइनली अगर आपके पास SSD है तो SSD किस तरह से हम सेटअप करते हैं वो पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियोस में भी देखने को मिलेगा। और मैं बात करूं तो आप अपने लैपटॉप में हार्ड ड्राइव मतलब सिंपल सा बोल दो, अपने हार्ड ड्राइव जो आपका पहले से वो भी रहेगा, और सेकंड में आप इस जी हाँ SSD को कैसे सेटअप कर पाओगे, कैसे क्या करना है, वो पूरा प्रोसेस आपको यहाँ देखने को मिलेगा। तो आपको कहीं दुकान में ले जाने की जरूरत नहीं है, लैपटॉप को खुद अपने हाथों से आप इस सारे काम को कर सकते हो और अपना यहाँ पे लैपटॉप की स्पीड बढ़ा सकते हो। तब इसके लिए अपने लैपटॉप की स्पीड बढ़ाने के लिए आपको रैम बढ़वाने की जरूरत नहीं है दोस्तों। फाइनली मैं आप लोगों को फिर से बता दूं, और यहाँ पे सबसे पहले मैं बता दूं आपको एक SSD की जरूरत होगी। तो जो भी अपने हिसाब से जो भी आपका रिक्वायरमेंट है, जितना GB का आप रखना चाहते हो, मेरे पास 240 GB का जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे हो, और ये WD का है। तो मैं आपको सजेशन करूंगा WD, सैमसंग या Seagate का ही यूज करो तो काफी बेस्ट रहता है। और आपको इसके साथ 3 साल की वारंटी मिल जाती है। अगर आपको ये खरीदना होगा सबसे पहले मैं बात करूं, और इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नीचे जाके आप ऑफर के दौरान इसको खरीद सकते हो। तो ऑफर किस तरह से मौजूद है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे क्लिक करो, वो पता लग जाएंगे। और ये रहा फर्स्ट। उसके बाद सेकंड में आपको यहाँ पे मैं बात करूं तो आपको DVD राइटर में सेट करना है। आपको पहला जो हार्ड ड्राइव ऑलरेडी मौजूद है लैपटॉप में वो भी रहेगा, और सेकंड में आपको यहाँ पे करना है, तो यहाँ पे आपको WD का यूज करना है। कैसे? क्योंकि आपको ये काफी छोटा रहता है, लेकिन WD का जो ये मेरे पास हार्ड ड्राइव है 2.5 mm का, जैसे देख सकते हो 7 mm का सॉलिड स्टेट ड्राइव। तो यहाँ पे इसको किस तरह से सेटअप करना है, इसके लिए आपको एक चाहिए यहाँ पे जी हाँ कैडी। ये कैडी सिंपल से एक ऐसा है कि आपको जैसा DVD राइटर देखने को मिलता है लैपटॉप में वैसा ही ये नजर आता है। यहाँ पे आपका क्या होता है जी हाँ SSD सेट हो जाता है, और सिंपल सा अपने हार्ड ड्राइव यहाँ पे सेट हो जाएगा आपका ये WD। और फाइनली अपना जो भी यहाँ पे DVD राइटर उसे आप अपने लैपटॉप से रिमूव करना है, वहां पे आपको ये सेटअप करना है। किस तरह से करना है वो मैं आगे पूरी डिटेल्स आपको पूरी स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो चलिए, ये भी आपको खरीदना होगा, ये आपको भी मिल जाएगा, मैंने लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप चेक करके इसको भी परचेस कर सकते हो। तो फाइनली सबसे पहले मैं बता दूं, यहाँ पे आपको एक चाहिए सॉलिड स्टेट ड्राइव, चाहे जो भी कंपनी का आप परचेस करना चाहो, हालांकि मैंने 2-3 कंपनी का लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से परचेस कर लेना। और सेकंड में आपको चाहिए एक कैडी जो आपके लैपटॉप के अनुसार परफेक्ट होना चाहिए। अब यहाँ बात करें तो कैसे आपको चेक करना है आपके लैपटॉप में
कौन सा कैडी लगा, क्योंकि कैडी के काफ़ी सारे मॉडल आपको देखने को मिल जाएंगे और काफ़ी पुराना लैपटॉप उनके कुछ और तरह के हो सकते हैं डीवीडी राइटर। जी हाँ, और यहाँ पे बात करें तो नए वाले को कुछ और। तो आपको कैसे पता करना है, और इस केस में आप कैडी खरीदने जाओ तो आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे कुछ मैं कोड बताने वाला हूँ, कोड आपको बताना होगा वहाँ पे जहाँ से आप परचेज करने जा रहे हो। तो वो कोड कैसे परचेज करना, चलिए आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ डेस्कटॉप पे। तो यहाँ पे जैसा कि देख सकते हो, आपको नीचे यहाँ पे विंडो पे क्लिक करना है, नहीं तो आप सर्च भी कर सकते हो। यहाँ सर्च करना है डिवाइस, देखते हो डिवाइस मैनेजर। आपको ये डिवाइस मैनेजर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे इसका क्लिक करना है आपको। यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे डीवीडी रोम का नजर आ जाएगा। जी हाँ, सीडी डीवीडी रोम ड्राइव। तो यहाँ पे इस तरह से वो क्लिक करना, और यहाँ पे आप देख सकते हो डीवीडी राइटर RW के बाद आपको GUD1N। आपके केस में कुछ और ये हो सकता है, तो सिंपल सा आपको ये जो कोड है GUD1N, इस तरह का कोड आपके भी देखने को मिल जाएगा आपके लैपटॉप में। तो आपको ये कोड को याद रखना है, और जब कैडी खरीदने जाओ और चाहे आपको इसको गूगल पे सर्च करना है तो गूगल पे काफ़ी सारे अमेजन फ्लिपकार्ट आपको मिल जाएंगे, वहां से आप इस नंबर के कैडी को परचेस कर लो। ओके, तो मैं फिर से बता दूं, आपको एक सॉलिड स्टेट ड्राइव खरीदना है और एक कैडी खरीदना है। कैडी किस तरह खरीदना है, किस आपके लैपटॉप में किस तरह से वो सेट हो जाए, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, इस तरह का कोड आपको नजर आएगा। ओके, तो चलिए कैसे आप सेट करना है वो भी देख लेते हैं। तो चलिए हमको फिलहाल कट कर देते हैं, और यहाँ पे आप लोगों को मैं एक बार दिखा दूँ। यहाँ पे विंडोज, यहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी डीवीडी राइटर मौजूद है हमारे लैपी में। ओके, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो चलिए हम कैसे क्या करें वो पूरा सेटअप। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, अपना जो भी लैपटॉप है इसको शट डाउन कर देना है। ओके, उसके बाद पूरा प्रोसेस मैं यहाँ बताने वाला हूँ, वीडियो से अंत तक बने रहो। और फाइनली आपका यहाँ पे कंप्यूटर काफ़ी फास्ट हो जाएगा, आपका लैपी जो है काफ़ी फास्ट हो जाएगा। चलिए मैं यहाँ पे इसको बंद कर देता हूँ। अब यहाँ पे आपके जैसे कि मेरे पास HP का ये मॉडल है, और बैक में आना है। अब बात करें, काफ़ी लोग करेंगे यार उनका लैपटॉप अभी नया है और यहाँ पे उनकी वारंटी समाप्त हो जाए, कहीं वो खुद से ऐसे करें, तो उसके बारे में आगे बताऊंगा आपका वारंटी किस तरह से बचेगा, और अगर वारंटी खत्म हो जाए तो क्या यहाँ पे सिचुएशन, क्या प्रॉब्लम आएगी। तो यहाँ पे सारी डिटेल्स मैं आगे बताऊंगा आपका वारंटी रहेगा या नहीं रहेगा आपके लैपटॉप की। तो यहाँ पे जैसे नीचे आओ, यहाँ पे देख पाओगे आप, यहाँ पे इस साइड में सबसे पहले मैं आप लोग को दिखा दूँ, यहाँ पे हमारा ये डीवीडी राइटर है वैसे, और हमारे पास HP का ये मॉडल है, और इसके जस्ट यहाँ पे देखोगे डीवीडी राइटर से यहाँ पे आपको एक स्क्रू मिल जाता है, इसको आपको ओपन करना है। तो चलिए इसको स्क्रू ओपन करने के लिए आपको कैडी के साथ ही मिल जाता है। तो चलिए इसको हम यहाँ से इसको ओपन कर लेना है, आपको इस स्क्रू को खोलना है। सबसे पहले तो ध्यान रहे आपका जो डीवीडी राइटर है उससे नज़दीक में जो स्क्रू सीधे में आपको नजर आएगा उसे एक ओपन करना है। चलिए इसे हम खोल लेते हैं। चलिए स्क्रू यहाँ मैंने निकाल दिया, और ध्यानपूर्वक इस स्क्रू को रखो, कहीं ये गुम ना हो जाए क्योंकि प्रॉब्लम आपको आ सकती है। और यहाँ से ध्यान से आपको यहाँ पे आपको स्क्रू को ओपन करना है। उसके बाद आपको ध्यानपूर्वक इसे इस तरह से निकालना है, जो ये आपका रहा हार्ड ड्राइव। तो ध्यानपूर्वक सीधा करके इसे अच्छा से निकाल लो। तो इस तरह से आप निकाल लोगे इसको, और ये देख सकते हैं पूरा ये खाली हो गया। और ये रहा हमारा जो डीवीडी राइटर है फाइनली। और डीवीडी राइटर में अगर आप निकाल लेते हो अच्छी तरह से, यहाँ पे देख पाओगे आपको मॉडल यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ओके, तो इस मॉडल का आपको कैडी चाहिए, तो ये हमारे पास कैडी रहा जैसे कि देख पाओगे। ओके, और सबसे पहली बात कि आपको कैडी को मैं ओपन करूँगा। फिर से बोल दूँ, कैडी को आपको खरीदने के लिए क्या करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया, वहाँ से क्लिक करो, वहाँ के बाद सर्च करना है आपको अपने मॉडल के अनुसार आपका कैडी कौन सा बेस्ट रहेगा, जो परफेक्ट आप तरह से आपके लैपिंग में लग जाए। ये रहा कैडी, इसके साथ कुछ स्क्रू आपको मिल जाते हैं, और एक यहाँ पे आपको इस तरह के या इसे खोलने के लिए, स्क्रू को टाइट करने के लिए देखने को मिल जाता है स्क्रू ड्राइवर। तो चलिए इसको हम यहाँ पे इसको बॉक्स को, ये रहा हमारा कैडी और ये स्क्रू ड्राइवर, ये फाइनली स्क्रू। और इसके बाद हम इसको फिलहाल साइड कर देंगे, इसका मुझे कुछ अब काम नहीं है। फाइनली हमको यहाँ पे इसको इंस्टॉल करना है, तो इसे हम साइड कर देंगे। और फाइनली अब मुझे ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे SSD की। तो ये रहा हमारा SSD, और चलिए इसको खोल लेते हैं।
और प्राइस की बात करूँ तो मैं यहाँ बता दूँ SSD की जो प्राइस है वो आपकी कितने GB के आप लोगे उसके अनुसार यहाँ पे परफेक्ट बैठेगा आपके प्राइस, जो आपको मिल जाएगी ऑफर के दौरान देखने को मिल जाएगा। लिंक मैंने दे दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से क्लिक करके आप इसे परचेस कर सकते हो, और नहीं तो आप मार्केट से भी इसे परचेस कर सकते हो। फाइनली ये रहा हमारा SSD। ओके, और फाइन जैसा देख सकते हो 240 GB की है। और चलिए इसको हमको यहाँ पर सेट करके मैं बता दूँ किस तरह से सेट करना है। तो ध्यानपूर्वक आप देखते हो आपको यहाँ पे मिल जाएगा आटा केबल, और यहाँ पे ये रहा हमारे पास। तो इस तरह से आपको यहाँ पे लाना है, और फाइन जैसे देख सकते हो इस तरह से आपको थोड़ा घसकाते हुए इसको यहाँ पे टाइट कर लेना है। अब यहाँ पे पीछे आपको आना है और यहाँ पे स्क्रू की मदद से इसे टाइट करना है। चलिए यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर इसको हम यहाँ से निकाल लेते हैं। पॉज कर दें। चला दोस्तों फाइनली यहाँ पे आपको पूरा स्क्रू अच्छी तरह से यहाँ पे टाइट कर देना है। यह स्क्रू ड्राइवर की मदद से आपको स्क्रू ड्राइवर साथ में देखने को मिल जाता है कैडी के साथ। और प्लास्टिक अगर है तो इस प्लास्टिक को यहाँ से आप हटा लो, क्योंकि आपको प्लास्टिक यहाँ पे लगी हुई नज़र आ सकती है। आप इस प्लास्टिक को हटा लो। ओके, क्योंकि प्लास्टिक की आपको पता होगा यार लैपटॉप यहाँ पे काफ़ी हीट हो जाता है, तो इसकी वजह से हो सके प्लास्टिक कभी प्रॉब्लम कर दे, इसलिए प्लास्टिक को हटा देना। तो शानी मैंने अपने केस में यहाँ पे प्लास्टिक को हटा दिया। और फाइनली यहाँ पे जो SSD है काफ़ी अच्छी तरह यहाँ पे सेट हो चुका है। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगा कि अगर मैं यहाँ बात करूँ राइटर, तो हमारा जो राइटर था यहाँ पे आपको एक यहाँ पे इस तरह से यहाँ स्क्रू टाइट करने के लिए आपको यहाँ पे दिया रहता है स्क्रू लगाने के लिए, से ये यहाँ पे फिट बैठ जाए आपके लैपी में। तो इसको आपको यहाँ पे सेट करना होगा। बाकी सब देख सकते हो बाकी सेम है टोटल चीज़, और यहाँ पे बस आपको ये थोड़ा यहाँ पे ओपन करना। तो चलिए इसे हम यहाँ से स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसे हम हटा लेते हैं। जो हमारा हार्ड ड्राइव में इसको मैं सेट कर दूंगा फाइनली कैडी में SSD में। तो मैंने इसे यहाँ से हटा लिया, और फाइनली सेम जैसे यहाँ पे लगाया हुआ है उससे आपको यहाँ पे सेट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे देख पाओगे आप, यहाँ पे मैंने इसको यहाँ पे सेट कर दिया, और फाइनली इसको मैंने यहाँ पे अपने DVD राइटर से निकाला और इसको यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर की मदद से यहाँ पे अटैच कर दिया। अब फाइनली यहाँ पे लास्ट पे मैं बात करूँ तो आपको यहाँ पे सबसे आगे वाला देख सकते हो पोर्शन, इस पोर्शन को आपको ध्यानपूर्वक निकालना है। अच्छी तरह से निकाल लो। आप थोड़ा सा अगर इस यहाँ से नहीं निकलता तो आपको यहाँ पे पूरा ओपन करके निकालना पड़ेगा। तो अपने हिसाब से यहाँ पे देखो, अगर आ जाता तो अच्छी बात है। चलिए मैं यहाँ पे इस तरह से निकाल लेता हूँ इसको। तो ये हमारा निकल चुका है यहाँ से। अब चलिए इसको हम यहाँ से साइड कर देंगे इसको। और इसको अब इस कैडी वाले में इसे यहाँ पे सेट कर देना है। दोस्तों फाइनली मैंने इसको सेटअप कर लिया, और जो हमारा फ्रंट का था उसे मैंने यहाँ पे अटैच कर दिया। ओके, तो अब चलिए इसको हमको सेट करना है। तो जैसे कि आपको पता होगा मैंने यहाँ पे निकाला था जहाँ से अपना ये राइटर, वहीं पे आपको इसको डालना है इस तरह से। ओके, ध्यानपूर्वक डालो इसको, हो सकता है थोड़ा प्रॉब्लम हो।
तो फाइनली यहाँ पे मैंने इसको अटैच कर दिया जैसे कि आप देख पाओगे। और चलिए मेरे पास जो स्क्रू था इससे मैं यहाँ पे टाइट कर लेता हूँ। इसको स्क्रू टाइट करने के लिए आपको स्क्रू ड्राइवर ऑलरेडी दिया गया है कैडी के साथ। और फाइनली हमारा ये यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अब चलिए कुछ सॉफ्टवेयर सेटअप वो भी मैं यहाँ पे करके बता देता हूँ कैसे क्या करना है। आपको अपना लैपी को ऑन करना है, सिंपल सा प्रोसेस, जैसे आपको ऑन करना है वैसे ही ऑन कर लो अपने लैपटॉप को। यहाँ पे कुछ बूटअप में सेटअप भी नहीं करना है आपको, बस आपको पूरा विंडोज़ ओपन होने तक यहाँ पे वेट करना है, जो भी आपका ओएस हो। फाइनली मैं आपको यहाँ पे जो सेटअप करने वाला हूँ, मेरे पास विंडोज़ का है तो मैं विंडोज़ 10 में यहाँ पे पूरा सेटअप कर रहा हूँ। सेम आपको विंडोज़ 7 विंडोज़ अगर कोई भी आपको विंडोज़ 8 तो आपको सेम ही प्रोसेस वहाँ पे करना होगा। आई होप दोस्तों इससे अपने जो भी काफ़ी चीज़ें यहाँ पे सीख ली, और बाकी जो होता है मैं नेक्स्ट वीडियोस में कवर कर दूंगा, क्योंकि ये वीडियोस काफ़ी लंबी हो जाएगी और काफ़ी सारे लोगों को यहाँ प्रॉब्लम आ जाएगी। तो नेक्स्ट वीडियोस में देख लो, वहाँ पे और भी इसकी आगे जो भी डिटेल्स हो मैं वहाँ पे आपको शेयर कर दूंगा। तो आई होप वीडियोस कैसे लगे कमेंट्स करके बताना, और किस तरह की प्रॉब्लम हो तो आप मुझे यहाँ पे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, इंस्टाग्राम आपको फ्लैश कर रहा होगा, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करो, और कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे वहाँ पे जरूर मैसेज करो, मैं वहाँ हर मैसेज का जवाब देता हूँ। तो आप मुझे वहाँ पे फॉलो करके जरूर मैसेज किया करो, ओके, किस तरह की प्रॉब्लम आपको आती है। तो फिर मुलाकात होगी कुछ और इसी तरह की वीडियोस के साथ। फिलहाल तो हैव अ नाइस डे, बाय बाय, टाटा। और हाँ दोस्तों, इस वीडियोस को कंटिन्यू मैं रखने वाला हूँ पार्ट 2 में, जहाँ पे आपको काफी डिटेल्स यहाँ पे अभी और काफी सारे यहाँ पे सेटिंग से रिलेटेड काफी सारी जानकारी यहाँ पे मिलने वाली है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट वीडियोस में आपको मुलाकात होती है, और उस वीडियोस को आप जरूर देखो, तो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगर वीडियोस आ गई हो तो। फिलहाल